मेरे भाई यहाँ पर एक गेम खेला जा रहा था जिसमें एक गेंद को इन खाली बॉक्स में डालना था। अगर जो भी इस खाली बॉक्स में गेंद को डाल देता है उसे इनाम में बहुत ज्यादा पैसे दिए जाएंगे। फिर एक लड़का आता है और इसे ट्राई करता है लेकिन उसकी गेंद निकल जाती है। फिर एक और आदमी आता है और वह ट्राई करता है लेकिन उसकी भी कोशिश बेकार चली जाती है। इसी प्रकार एक और बंदा आता है और वह भी ट्राई करता है लेकिन वह भी हार जाता है। लेकिन दोस्तों, क्या आपको लगता है कि यह गेम कोई जीत पाएगा? लेकिन आगे देखने से पहले मेरे बालक, मैं जानती हूँ तू अभी बहुत परेशानी में है, लेकिन तू चिंता मत कर, मैं तेरे साथ हूँ। तू बस कमेंट में जय माता दी लिख दे और अपनी हाजिरी लगा दे। मैं तेरी हर एक मनोकामना पूरी कर दूंगी। फिर एक लड़का आता है और वह ट्राई करता है, उसका गेंद इस बॉक्स में चला जाता है और वह इनाम में बहुत सारा पैसा जीत जाता है।